हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपको रेसिपी देने वाली हूँ तवा चिकन की। इसमें बहुत सिंपल से इंग्रेडिएंट्स है और लेकिन ये बहुत मज़े की होती है और ये मेरे हस्बैंड की रेसिपी है। सबसे पहले हमने लेना है चिकन, उसमें हमने इस तरह से कट लगवा लेने हैं और हमने लेना है लहसुन, हरी मिर्ची, इसको हमने चूल्हे पर जला लेना है। लहसुन और हरी मिर्चों को हमने कूट लेना है। हमने लेना है नमक, कुटी हुई लाल मिर्ची, सिरका, सोया सॉस, वन टेबल स्पून लेना है आप लोगों ने और इसको अच्छे से मैरिनेट करने के लिए रख देना है। जितना ज़्यादा टाइम आप इसको मैरिनेशन के लिए देंगे उतना ही मज़े का ये बनेगा। अब हमने तवे में ऑयल डालना है और इसको पकने के लिए रख देना है। ये अच्छे से पक जाए और इसमें नाइस गोल्डन कलर आ जाए तो इसको उतार लें। ये बहुत जूसी, टेंडर और मज़े का बनता है। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है। आई होप कि आपको यह रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ अब आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।